नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव सिटीज और मैं हूं आशुतोष। लालू यादव के लिए एक सुखद खबर आ रही है। दरअसल लालू यादव रांची के रिम्स में इलाज करा रहे हैं। चारा घोटाले के मामले में उनको सज़ा हो चुकी है और अस्वस्थ होने के कारण उनका रांची के रिम्स में इलाज चल रहा है। लेकिन लालू यादव पिछले कुछ दिनों से लगातार परेशान थे और परेशान इसलिए थे क्योंकि जिस वार्ड में उनको शिफ्ट किया गया, जिस वार्ड में उनकी इलाज चल रही है, उस वार्ड में लगातार पावर कट की समस्या हो रही थी, जिसकी वजह से लालू यादव को नींद नहीं आ रहा था, गर्मी से वो परेशान थे। लेकिन अब लालू यादव की इस समस्या का निदान कर दिया गया है। लालू यादव के वार्ड में जो पावर कट की समस्या थी उसका निदान हो गया और अब उनके जो पावर कनेक्शन है उसको डायरेक्ट रांची के रिम्स का जो मेन जनरेटर वार्ड है उससे कनेक्ट कर दिया गया, जिसके कारण अब लालू यादव के जिस वार्ड में शिफ्ट हैं, जिस वार्ड में उनकी इलाज चल रहा है, उस वार्ड की जो बिजली नहीं कटेगी। तो ये एक कहीं ना कहीं सुकून देने वाली खबर है लालू यादव के लिए। और पिछले शनिवार को जब डीके झा, जो कि लालू यादव के डॉक्टर हैं, वो इलाज करने के लिए रांची रिम्स में गए थे, तो उस वक्त उन्होंने मीडियाकर्मी से बात करते हुए इस समस्या से मीडियाकर्मी को अवगत कराया था। इसके साथ साथ आरजेडी के विधायक रणविजय सिंह ने भी मीडियाकर्मियों को बताया था कि लालू यादव के वार्ड में लगातार पावर कट की समस्या है, साथ साथ टेलीफोन खराब है, लिफ्ट खराब है। तो इस पर जो बयान आया है रांची के रिम्स के जो अधीक्षक हैं, उनका विवेक कश्यप, उनका बयान है। उन्होंने अपने बयान में ये कहा है कि जो पावर कट की समस्या थी उसको ठीक कर दिया गया है। इसके साथ साथ टेलीफोन, जो लैंडलाइन टेलीफोन है, उसको भी ठीक कर दिया जाएगा और लिफ्ट की जो समस्या है उसको भी ठीक कर दिया जाएगा। क्या कहा है विवेक कश्यप ने, जो कि रांची रिम्स के अधीक्षक हैं, उनका ये बयान आप सुनिए। टेलीफोन बहुत जल्द लग जाएगा वहाँ पे और एक बेस टेलीफोन आवश्यक होता है कहीं भी किसी एरिया में, तो वो अप्लाई कर दिया गया है। लिफ्ट की सूचना मुझे 11 बजे दी गई थी। लिफ्ट के लिए जो लिफ्ट मेंटेनेंस के कॉन्ट्रैक्टर हैं उनको हमने तुरंत फ़ोन किया और उन्होंने 1-1:30 बजे के आसपास कहा है कि उसमें से 2 लिफ्ट चालू हो गए। लिफ्ट के भी एक सर्विस लिफ्ट और एक ह्यूमन सर्विस के लिए, दोनों चालू। तो ये नया जनरेटर वहाँ लगा हुआ था, नया जनरेटर में कुछ स्विचिंग का प्रॉब्लम है, वो कुछ सिस्टम को चेंज करने से ऑटोमेटिक होगा, नहीं तो वो अभी जो है उसमें स्विच का कुछ प्रॉब्लम है जिसको हम लोग देख रहे हैं। तत्काल की व्यवस्था के लिए जो वर्तमान हमारा जनरेटर है पूरे हॉस्पिटल के लिए, उसका कनेक्शन उस फ्लोर में दे दिया गया, इसलिए लिफ्ट कोई जनरेटर की समस्या है। तो सुना आपने कि किस तरीके से विवेक कश्यप ने अवगत कराया मीडिया से कि जो पावर कट की समस्या है उसको सुधार कर दी गई है और बाकी जो समस्या है उसको भी जल्द ही ठीक कर दिया जाएगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया के खबरों के लिए आप देखते रहिए लाइव सिटीज़ और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर ले। नमस्कार।